हेलो दोस्तों, आज मैं करने जा रहा हूँ अनबॉक्सिंग मार्क्यू बाय फ्लिपकार्ट के साउंड बार की। ये जो मेरे पास वेरिएंट है दोस्तों 120 वॉट का है। ये आपको तीन वेरिएंट में मिल जाता है, 80, 120 और 160 वॉट। दोस्तों ये दिए हुए हैं इस पर कुछ इसके की फीचर्स। तो दोस्तों चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलने वाला है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैं कर रहा हूँ इसको ओपन, और यहाँ मैंने इसको दोस्तों निकाल लिया है इसके बॉक्स के अंदर से, और मैं दिखाता हूँ आपको अब हमें क्या क्या इसमें मिला है। तो जैसा कि देख सकते हैं ये है मेरे हाथ में साउंड बार। ये मैं इसकी पॉलीथीन से निकाल लेता हूँ। दोस्तों इसकी क्वालिटी काफ़ी प्रीमियम लग रही है मुझको, और बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ये है इसका कुछ की डिटेल्स, और यहाँ देख सकते हैं जैसे कि इसके ऑक्स, ऑप्टिकल एंड HDMI ये सपोर्ट करता है। तो बाकी और तो कुछ है नहीं इसमें खास। और यहाँ पर है दोस्तों इसका सब वूफर का आउटपुट। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका सब वूफर का स्पीकर का आउटपुट लगेगा दोस्तों। ये है इसके हुक्स जिस पर आप इसको हैंग कर सकते हैं, जहाँ पर भी आपने हैंग करना है। और ये देख सकते हैं ये है दोस्तों इसका आगे से फ्रंट। दोस्तों काफ़ी मजबूत किस्म का लग रहा है, और उसी के साथ साथ काफ़ी प्रीमियम लुक भी ये दे रहा है। चलिए दोस्तों इसके अंदर देख लेते हैं हमें क्या क्या और मिला है। तो यहाँ देख सकते हैं ये है इसके अंदर इसका यूज़र मैनुअल, और इसके साथ साथ हमें यहाँ पर मिल जाती है दोस्तों इसका एक रिमोट। ये है इसकी सब वूफर को रखने के लिए एक्स्ट्रा पैड्स आगे स्पेसिफाई। ये है ऑक्स केबल दोस्तों। इसी के साथ साथ ये मिल जाती है हमें एक्स्ट्रा कील्स, और ये है दोस्तों हमारे हाथ में रिमोट। तो चलिए दोस्तों इसको कनेक्ट करते हैं। अब खोलते हैं इसके सब वूफर को। दोस्तों की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है और काफ़ी प्रीमियम लुक का भी लग रहा है ये। और यहाँ पर है दोस्तों इसका स्पीकर जो कि करीब 8 इंची तक का है, और ये है दोस्तों इसका केबल जो साउंड बार में लगेगा। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये है इसका रिमोट। यहाँ आप बेस और ट्रबल अपने अनुसार फिक्स कर सकते हैं, और इसी के साथ साथ यहाँ पर इसके और कुछ की फीचर्स हैं। आप इसे दोस्तों ब्लूटूथ से भी पेयर कर चला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं इसे दिखा देता हूँ इसका साउंड आपको एक बार। यहाँ पर मैं इसको कर लेता हूँ दोस्तों अपने फ़ोन से कनेक्ट। जैसा कि आप देख सकते हैं मार्क्यू का मैंने कर लिया है कनेक्ट, और अब मैं आपको सुना देता हूँ इसका साउंड। दोस्तों बात करें साउंड क्वालिटी की तो काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी है, और इसमें आपको काफ़ी अच्छी बेस मिल जाती है। थ्रिलिंग बेस आपको इसमें मिल जाती है।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, साथ में बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट अपडेट पाने।